Assalamu alaikum. Our today lecture is phrase, and we will discuss what is a phrase and how many types that it has. Phrase. Actually, phrase is a word or a group of words in a sentence that expresses a thought, but not completes a complete thought. Sometimes we can say that it gives a sense, but not a complete sense. Just like I say that bag and baggage. Bag and baggage is more than one words. Bag and baggage, they are three in numbers, but this give a sense, but not in a but not a complete sense. Just like bag and baggage, someone's make we can't understand what does it mean, bag and baggage, until unless we utilize it into a sentence. Just like he left Lahore bag and baggage. Oh, Lahore chhod gaya apne saath saman samet. Then it is very much clear to understand the things that they are. Actually, a phrase is a group of related words within a sentence that complements the overall structure of a sentence. A phrase lacks both the subject and the object. Hence, a phrase cannot stand alone to give complete meaning. It's mean, as I informed you earlier, that phrase is a group of words that give a sense but not complete sense. It means that it is not a capable enough to stand its own. It's necessary for a phrase to have or to link with a sentence. The underlying group of words in the following sentence is a phrase. It's like I saw a joker in the street. In the street is just a phrase, but it's a prepositional phrase because it's in it started from the in, and in is a meaningful word, so that in the street is a prepositional phrase. A phrase can be act as a noun, as an adjective or a preposition or an ended word. The function of phrase depends upon its constructions and place in a sentence. Basically, it's totally dependent on the situation where this phrase is being utilized. One phrase might be possible to act as a noun, as an adjective, as a preposition, as an adverb, even the participle or gerund. Or sometimes we have to make the differentiate between the phrase and clauses. Further on, we will discuss what are the clauses. Depending upon its function in a sentence, phrases are divided into various types: noun phrase, verb phrase, adjective phrase, adverb phrase, gerund phrase, infinitive phrase, and absolute phrase. Almost we have 7 or 8 numbers of phrases that can be interpreted in this lecture. So move on. What is a noun phrase? Actually, noun phrase is a number of group of words that function as a noun, as one whole, not as a separate function. That there is a five words in a phrase that, and every word is doing the work of as a noun, but not such like of such type of meanings that is derived from this phrase. But it is considered as a whole. If there is a five words in a phrase, that it is considered as a whole, as an adjective, as a noun, as a preposition, just like that. Okay, move on. A phrase that acts like a noun in the sentence is called a noun phrase. It contains a noun and other association words, usually determiners and modifiers, which modify the noun. Determiner and modifiers. Modifiers are the words that modify a noun. It might be possible that there is an adjective words or numeral word that is being modified or that are going to modify a noun. After that, we have to move further. A noun phrase comprises of a noun as a head word. Actually, if there is a noun phrase, so it is necessary for that phrase to a head member of a noun. Agar wahan par ek noun phrase hai, to uske liye zaruri hai ki us noun phrase ke liye wahan par zaruri hona ye zaruri hai ki uska jo head hai wo noun hi hona chahiye. Agar if we are talking about adjective, definitely there must be a head of an adjective. अगर हम एडजेक्टिव की बात कर रहे हैं तो वहां पर एडजेक्टिव ही होना चाहिए, और अगर हम एडवर्ब की बात कर रहे हैं तो वहां पर एडवर्ब ही होना चाहिए. ओके, हम कह रहे थे जी कि अगर एडजेक्टिव फ्रेज की बात हम बात कर रहे हैं तो वहां पर एडजेक्टिव फ्रेज का ही होना जरूरी है, और एडजेक्टिव वर्ड का एज ए हेड मेंबर के तौर पर होना जरूरी है. अगर हम नाउन की बात कर रहे हैं तो वहां पर नाउन का हेड होना जरूरी है. अगर हम एडवर्ब की बात करते हैं वहाँ पर एडवर्ब का होना, हेड होना बहुत जरूरी है. तो लिहाजा
Noun phrase comprises of a noun as a head word and other related words, determiners, and modifiers may come before or after the noun. The entire phrase serves as a noun in a sentence. Noun phrase equal to noun plus modifier or determiners. Examples: They hired a huge, beautiful home. अगर इसमें देखें तो ये जो ह्यूज है ये एक एडजेक्टिव है. आ जो है यहाँ पर आप कह लें कि ये एक आर्टिकल है. ब्यूटीफुल यहाँ पर अगेन एडजेक्टिव है. होम यहाँ पर ये यहाँ पर आप कह लें कि ये यहाँ पर नाउन है. यहाँ पर लेकिन देखें तो ये सारे का सारा अ ह्यूज ब्यूटीफुल व्हाट व्हाट एक्चुअली होम. एक्चुअली होम इज बीइंग यूटिलाइज टू इंटरप्रेट ऑल द इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द ह्यूज ब्यूटीफुल. और अगर हम कह सकते हैं अ ह्यूज ब्यूटीफुल समर, हम समर कह सकते हैं. अ ह्यूज ब्यूटीफुल अ लॉन, आप लॉन का वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं. फ्रेज इज एक्चुअली अनरिप्लेसेबल. क्लॉज इज आल्सो एक्चुअली अनरिप्लेसेबल. सेंटेंस इट इज नॉट, वी कैन से दैट जस्ट लाइक दैट. दे हायर्ड अ ह्यूज ब्यूटीफुल होम हियर एज अ नाउन ऑब्जेक्ट है यहाँ पर, ठीक है. और शी बॉट अ डिसेंट ब्लैक शर्ट. अ डिसेंट ब्लैक एंड शर्ट. A decent adjective है, black adjective है, फिर shirt हमारे पास जो है ये noun है. A decent black shirt जो है यहाँ पर आप कह सकते हैं कि black shirt ये भी एक noun consider किया जा सकता है, लेकिन black क्योंकि हमारे पास adjective की category में consider किया जाता है. A decent black adjective, a decent black shirt. तो यहाँ पर again ये as a noun object का काम ही कर रहा है. One of our close relatives. यहाँ पर देखें वन ऑफ आर क्लोज रिलेटिव्स. यहाँ पर रिलेटिव्स की बात की जा रही है, वन ऑफ आर की बात की जा रही है, लेकिन यहाँ पर ये जो नाउन फ्रेज है यहाँ पर सिंगुलर के तौर पर आप नहीं कह सकते, लेकिन यहाँ पर ये सब्जेक्ट के तौर पर कंसीडर किया जा रहा है. अ वुमन इन द विंडो विंडो सॉरी अ वुमन इन द विंडो शाउटेड फॉर हेल्प. यहाँ पर अ वुमन इन द विंडो ये यहाँ पर फिर अगेन सिंगल कंसिडर किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर ये सब्जेक्ट का फंक्शन अदा कर रहा है. अ सेंटेंस कैन ऑल्सो कंसिस्ट ऑफ मोर देन वन नाउन फ्रेज. एक जुमले के अंदर जरूरी नहीं है कि एक जुमले के अंदर जस्ट वन फ्रेज ही होगा. वहाँ पर माइट बी पॉसिबल दैट वन सेंटेंस हैज मोर देन वन फ्रेज. जस्ट लाइक वन ऑफ आवर क्लोज रिलेटिव्स बॉट अ ब्यूटीफुल रेड कार. अब यहाँ पर आ ब्यूटीफुल रेड कार यहाँ पर ये सेकंड नाउन फ्रेज है, और वन ऑफ आर क्लोज रिलेटिव्स यहाँ पर ये फर्स्ट नाउन फ्रेज है. आफ्टर दैट वी हैव अ प्रेपोजिशनल फ्रेज. In a prepositional phrase, a phrase comprising a preposition, it means इसके अंदर जरूरी है कि preposition भी हो and object, और इसके अंदर जरूरी है कि object भी हो. और आप कह सकते हैं कि object of preposition भी हो सकता है. noun और pronoun से हम कह सकते हैं is called a prepositional phrase. It may also contain other modifiers, जैसे कि near a wall है, on the table है, आप कह लें कि in the room है, under a tree है, at the door है. अगर तुम गौर करो इस if you try to take a look over these all examples, all the examples have the preposition, just like near है, on है, in है, फिर under है, और फिर आप कह लें कि at है. prepositional phrase has a noun or pronoun which called the object of preposition. it is necessary for a prepositional phrase to has a noun or pronoun. और अगर नहीं होता तो फिर जरूरी नहीं है कि वहाँ पर वो preposition हो. preposition phrase के लिए बहुत जरूरी है कि उसके साथ noun का आना बहुत जरूरी है. because अगर मैंने आपको शायद बताया नहीं है, अगर हम parts of speech के ऊपर देखें तो मैं अक्सर story सुनाता हूँ. उस स्टोरी के अंदर मैं बड़ी डिटेल बता रहा होता हूँ पार्स ऑफ स्पीच के बारे में, कि पार्स ऑफ स्पीच के अंदर जो प्रेपोजिशन है ये एक पर्सनल असिस्टेंट है मास्टर का, और उस स्टोरी के अंदर मास्टर जो होता है वो नाउन होता है, हेड मेंबर जो होता है वो नाउन होता है, और प्रेपोजिशन जो काम करता है वो सिर्फ नाउन के लिए मॉडिफाई करता है, और नाउन को एक साथ खड़ा होता है, इसके अलावा कोई काम नहीं करता है. द काइंड्स वर लाफिंग एट द जोकर, सॉरी द किड्स वर लाफिंग एट द जोकर. एट द जोकर यहाँ पर जो है ये यहाँ पर हमारे पास ये प्रेपोजिशन है, लेकिन देखें यहाँ पर जोकर जो है ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ है. ही इज स्लीपिंग ऑन द कारपेट. यहाँ पर ऑन द कारपेट जो है यहाँ पर अगेन प्रेपोजिशनल फ्रेज इस्तेमाल हुआ है. अगर हम देखते हैं द टीचर लॉक्ड एट द ब्लैक बोर्ड, तो यहाँ पर अगेन देखें एट द ब्लैक बोर्ड जो है हमारे पास ये हमारे पास जो इस्तेमाल हो रहा है वो अगेन हमारे पास प्रेपोजिशनल फ्रेज ही इस्तेमाल हो रहा है. जी जैसा कि हम बात कर रहे थे प्रेपोजिशनल फ्रेज के ऊपर, प्रेपोजिशनल फ्रेज हमारे पास है यहाँ पर प्रेपोजिशनल फ्रेज के साथ एक तो मॉडिफायर का होना जरूरी है, और जो मॉडिफायर होता है यहाँ पर वो नाउन और प्रोनाउन होता है,
और नाउन और प्रोनाउन यहाँ पर से इस्तेमाल हो रहा तो है, यहाँ पर वो एज एन ऑब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल होता है। अहमद मैंने आपको म्यूट किया था, फिर आपने म्यूट कर लिए। Prepositional phrase has a noun or pronoun which called the object of the preposition. So the kids were laughing at the joker. He is sleeping on the carpet. The teacher locked at the blackboard. He drives the car in a high speed. He always speaks in a loud voice. In a loud voice, in a high speed, at the blackboard, on the carpet, at the joker. आप गौर करें तो ये सारे के सारे सेंटेंस प्रेपोजिशन से शुरू हो रहे हैं और इनके फौरी बाद डिटर्मिनर है, दा इस्तेमाल हो रहा है और इनके बाद फौरी नाउन इस्तेमाल हो रहा है और अमूमन जो प्रेपोजिशनल फ्रेज होता है वो डिटर्मिनर और नाउन और प्रोनाउन के साथ इस्तेमाल होता है। डिटर्मिनर होगा या मॉडिफायर होगा और मॉडिफायर में अमूमन हमारे पास एडजेक्टिव या डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव इस्तेमाल हो जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है एडजेक्टिव फ्रेज। एडजेक्टिव फ्रेज दैट फंक्शन लाइक एन एडजेक्टिव, अ फ्रेज दैट एक्ट्स लाइक एन एडजेक्टिव in a sentence is called adjective phrase. Like an adjective, it modifies, adds to meaning of a noun or a pronoun. Adjective की अगर हम definition करते हैं तो that adjective is a word that adds something to the meaning of a noun. Or adjective is a word that adds आप कह लें कि that adds some meaning to the word of a noun or a pronoun. ये हमारे noun या pronoun के मतलब में मज़ीद इजाफा कर रहा होता है। Adjective basically एक shift होती है, अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है। It comprises of adjective modifiers and other words modifying the noun or pronoun. Just a kind on the roof is looking at the sky. A kind on the roof. Or agar hum kahein the boy in the shop is my friend. The boy A kid on the roof is looking at the sky. यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये हमें a kid on the roof is looking at the sky. यहाँ पर modify noun हो रहा है, kid जो है वो noun किया जा रहा है, a kid यहाँ पर जो है modifies noun है, लेकिन यहाँ पर the boy in the shop, यहाँ पर in the shop यहाँ पर again prepositional phrase के तौर पर इस्तेमाल है और लेकिन यहाँ पर ये फंक्शन यहाँ पर ये एडजेक्टिव कर रहा है इन द शॉप द बॉय इन द फंक्शन इन द शॉप इज माय फ्रेंड और यहाँ पर देखें आई शी बॉट अ ब्यूटीफुल ब्राउन चेयर यहाँ पर आ ब्यूटीफुल ब्राउन जो है ये एडजेक्टिव का फंक्शन अदा कर रहा है। ऊपर वाले दो एग्जांपल जो है यहाँ पर हमें प्रेपोजिशनल फ्रेजेस की तरफ लीड कर रहे हैं लेकिन ये एग्जाम्पल जो है आप ब्यूटीफुल ब्राउन चेयर ये हमें डायरेक्ट मोडिफाइज नाउन कर रहा है यहाँ पर चेयर के लिए काम हो रहा है। अ लेडी विद लॉन्ग हेयर विद लॉन्ग हेयर अब लॉन्ग हेयर जो है यहाँ पर ये एडजेक्टिव फ्रेज है यहाँ पर लेकिन विद लॉन्ग हेयर यहाँ पर ये प्रेपोजिशन का टच किया जा रहा है लेकिन ये विद जो है इसके बाद एडजेक्टिव इस्तेमाल हो रहा है तो ये प्रेपोजिशनल फ्रेज नहीं है ये एडजेक्टिव फ्रेज ही है क्योंकि यहाँ पर लॉन्ग यहाँ पर मोर मीनिंगफुल वर्ड है देन एडजेक्टिव देन प्रेपोजिशन के। फिर अगेन हमारे पास है शी गेव मी अ कप फुल ऑफ टी। फुल ऑफ टी जो यहाँ पर है ये फुल यहाँ पर एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है और टी यहाँ पर मोडिफाई किया जा रहा है। अगेन मैं कह सकता हूँ अ गुड बॉय तो यहाँ पर अ गुड बॉय जो है यहाँ पर ये भी हमारे पास इसके तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके बाद हमारे पास आता है एडवर्ब फ्रेज। अ फ्रेज दैट एक्ट्स लाइक एन एडवर्ब इन अ सेंटेंस इज कॉल्ड एडवर्ब फ्रेज। एडवर्ब जो होता है हमारे पास हम कह सकते हैं कि वो कुछ क्वालिटेटिव एडवर्ब्स होते हैं क्वान्टिटेटिव होते हैं फिर आप कह लें कि जो क्वालिटेटिव जो होते हैं जो क्वालिटी की बात कर रहे होते हैं क्वान्टिटेटिव जो होते हैं वो आपको आप मकदार या तादाद के बारे में बता रहे होते हैं फिर आप कह लें कि कुछ हमारे पास ऐसे एडवर्ब्स भी होते हैं जो आपकी इंटेंसिटी को बता रहे होते हैं आप चीज़ की शिद्दत की तरफ लेके जा रहे होते हैं। सो हमारा वो फ्रेज के ऊपर बात नहीं हमारा जस्ट हम फ्रेज की बात कर रहे हैं। अ फ्रेज दैट एक्ट्स लाइक एन एडवर्ब इज इन सेंटेंस इज कॉल्ड एडवर्ब फ्रेज। लाइक एन एडवर्ब इट मोडिफाइज एड टू द मीनिंग ऑफ अ वर्ब और अदर एडवर्ब इन इटसेल्फ। एक्चुअली जो एडवर्ब होता है वो तीन फंक्शन करता है एक तो वो वर्ब के मतलब में इजाफा करता है दूसरा वो एडजेक्टिव के मतलब में इजाफा करता है और तीसरा थर्ड तौर पर वो अपनी जात बजाते खुद एडवर्ब के तौर पर भी वो फंक्शन अदा करता है। मीन के जो एडवर्ब होता है दैट मॉडिफाइज अ वर्ब एज एन एडजेक्टिव और एज एन अदर एडवर्ब इटसेल्फ। जो एडवर्ब होता है वो तीन फंक्शन अदा करता है वो वर्ब को भी मॉडिफाई करता है वो एडजेक्टिव को भी मॉडिफाई करता है और वो एक और एडवर्ब को भी कह लें मॉडिफाई कर रहा होता है। It contains an adverb and other words just like noun, preposition, modifiers which as a whole act as an adverb phrase. जैसे कि हम कहते हैं preposition भी इसके अंदर आ सकती है noun भी आ सकता है modifier भी आ सकता है लेकिन
इसमें जो हेड होगा वो एडवर्ब ही होगा. ही ड्राइव्स अ कार इन अ वेरी हाई स्पीड. यहाँ पर हाई स्पीड जो है, अब यहाँ पर ये जो वेरी वेरी जो हमारे पास जो है वेरी हाई, अब यहाँ पर ये मॉडिफाई एडजेक्टिव को कर रहा है, यहाँ पर वेरी हाई के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है. तो लेकिन ये फंक्शन यहाँ पर एडवर्ब पे कर रहा है. अगर हम दूसरा देखते हैं, द रेसर वॉज रनिंग वेरी फास्ट. ठीक है, ये वेरी भी आप कह लें कि समहाउ एडवर्ब है, और फास्ट जो है ये भी एक ये यहाँ पर जो है फास्ट यहाँ पर रन वर्ब के तौर पर कंसिडर किया जा रहा है. और नीचे देखें, शी ऑलवेज स्पीक्स इन अ रिस्पेक्टफुल वे. तो यहाँ पर ये जो स्पीक है, और ये यहाँ पर स्पीक जो है अगेन यहाँ पर ये मॉडिफाई किया जा रहा है, वर्ब ही मॉडिफाई किया जा रहा है, इन अ रिस्पेक्टफुल वे. तो यहाँ पर जो रिस्पेक्टफुल वे जो है हमारे पास, ये हमारे पास एज एडवर्ब का फंक्शन अदा कर रहा है. और यहाँ पर ऑलवेज जो है, यहाँ पर ये ऑलवेज यहाँ पर आप कह लें कि ये एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी के तौर पर इस्तेमाल किया गया है. फिर नेक्स्ट सेंटेंस, दे वॉक्ड अलोंग द वॉल. ठीक है, दे वॉक अलोंग द वॉल. तो यहाँ पर ये जो वॉक है उसे मॉडिफाई किया गया है, और यहाँ पर बाद में इस्तेमाल हुआ है एडवर्ब. शी वेलकम द गेस्ट इन अ नाइस वे. यहाँ पर इन अ नाइस वे गेस्ट शी वेलकम्ड, यहाँ पर ये जो वर्ब है इसे आप कह लें कि मॉडिफाई किया जा रहा है, इन नाइस वे. इन अ नाइस वे लिखने में तो ऐसा लग रहा है इन ये इस्तेमाल हो रहा है, यहाँ पर ये भी इन इस्तेमाल हो रहा है, यहाँ पर भी ये भी इन इस्तेमाल हो रहा है. ये आपको प्रेपोजिशन लगती है, लेकिन ये प्रेपोजिशन फ्रेज जो होता है वहाँ पर प्रेपोजिशन हेड के तौर पर काम कर रहा होता है. लेकिन जब एडवर्ब की बात करते हैं, या नाउन की बात करते हैं, या आप कह लें कि एडजेक्टिव की बात करते हैं, तो वहाँ पर ये सारे हेड के तौर पर काम करते हैं. जिस फिक्रे में जिस वर्ड की इम्पोर्टेंस ज्यादा होगी, अहमियत ज्यादा होगी, जो ज्यादा मीनिंगफुल वर्ड होगा उस फ्रेज के अंदर, वही अपना फ्रेज बनाएगा. ये मेरी बात हमेशा याद रखें, फ्रेज वो लफज बनाएगा जिसकी अहमियत उस फ्रेज में से सबसे ज्यादा होगी. अगर एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, उसमें एक वर्ड प्रेपोजिशन है जिसकी अहमियत बकिया सब लफ्जों से ज्यादा है, तो वो प्रेपोजिशन फ्रेज बना रहा होगा. अगर उसी फ्रेज के अंदर एक लफ्ज है जो एडवर्ब है और उसकी अहमियत बकिया सब लफ्जों से ज्यादा है, तो वो अपना फ्रेज बना रहा होगा. द मोर इम्पोर्टेंट वर्ड इन अ फ्रेज, वही जो सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल लफ्ज होगा, वही आपके जुमले आपके फ्रेज को मीनिंग देगा. जैसे कि हम वर्ब फ्रेज की बात करते हैं, नेक्स्ट हमारे पास है अब वर्ब फ्रेज इज द ग्रुप ऑफ मेन वर्ब्स. मेन वर्ब्स हम अमूमन हम कहते हैं, वैसे हमारे पास मेन वर्ब कुछ होता नहीं है, लेकिन हमारे क्योंकि हमारे कल्चर में कुछ ये पढ़ाया जा रहा होता है, हमें इस पर्सन कॉन्टेक्स्ट में ही ऐसा लिया जा रहा होता है, एंड वी आर फोकसिंग ओवर दैट दैट एक हेल्पिंग वर्ब होता है और एक मेन वर्ब होता है, बट देयर इजंट एनी मेन वर्ब इन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ नेटिव इंग्लिश लैंग्वेज. बट बिकॉज वी आर इजिली अंडरस्टैंड दैट वट इज अ मेन वर्ब. एक्चुअली मेन वर्ब इज इक्वल टू अ वर्ब. Verb be, mean a verb that has its form first, second or third, or that can be converted into past or past participle. जिसकी हम past और past participle बना सकते हैं वो verb होता है. और जो helping verb होता है ये एक auxiliary होता है, ये इसका कोई मतलब नहीं होता, लेकिन जो verb होता है वो meaningful होता है हमेशा ही. अब यहाँ पर देखें, she is writing a letter. Is writing यहाँ पर जो है ये एक verb phrase है. Has taken यहाँ पर जो है ये एक verb phrase है. स्टूडेंट मस्ट रीच, यहाँ पर मस्ट रीच जो है ये एक एडवर्ब फ्रेज है, आपके लिए एक वर्ब फ्रेज है. दे हैव बीन प्लेइंग गेम, हैव बीन प्लेइंग जो है यहाँ पर ये एक आपके लिए एक वर्ब फ्रेज है. शी इज वेटिंग जो यहाँ पर है ये वर्ब फ्रेज है. अगेन इसके अंदर देखें तो वेटिंग हमारे पास इंपॉर्टेंस है, इसमें बीन प्लेइंग इंपॉर्टेंट है, इसमें रीच इंपॉर्टेंट है, इसमें टेकन इंपॉर्टेंट है, और हैज भी साथ में इस्तेमाल हो रहा है. यहाँ पर राइटिंग इंपॉर्टेंट है. अगेन जो वर्ब होगा, जो भी फ्रेज हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, उसमें जिस वर्ड की इम्पोर्टेंस होगी वही हमारे पास फ्रेज बनाएगा उस जुमले में. फिर नेक्स्ट हमारे पास आता है जी इन्फिनिटिव फ्रेज. एक्चुअली इन्फिनिटिव इज अ वर्ड दैट फॉलो टू, और इन्फिनिटिव ये एक मस्दर होता है. उर्दू में हम इसका तर्जमा ना नहीं नहीं करते. मैं कहता हूँ मैं जाने के लिए मैं जॉब पर जाने के लिए सुबह उठता हूँ, या मैं काम करने के लिए उसकी हेल्प करता हूँ, या उसकी मदद करने के लिए मैं वहाँ जाता हूँ. तो ये जो करना है ना नी ने जो सेंटेंस में अमूमन इस्तेमाल हो रहा होता है वो हमारे पास इन्फिनिटिव आता है, और इसे हम आसानी से पहचान सकते हैं. बट डू रिमेंबर इट्स नॉट अ वर्ब फ्रेज, ये वर्ब नहीं होता, ये इन्फिनिटिव होता है. इन्फिनिटिव मजदर को बोलते हैं, ये ना नी ना का फंक्शन अदा कर रहा होता है, लेकिन अमूमन ये नाउन का काम करता है. मेहनत करना, सो जाना, या आना जाना, खाना पीना, ये सारे जो वर्ड इस्तेमाल मैंने किए हैं, आना जाना, खाना पीना, सोना, बैठना, उठना, सहना, बर्दाश्त करना, ये सारे के सारे फंक्शन अमूमन ये नाउन के तौर पर करते हैं. ये किसी जुमले का सब्जेक्ट भी हो सकता है, किसी जुमले का ऑब्जेक्ट भी हो सकता है इन्फिनिटिव,
किसी ये प्रेपोजिशन का भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि हम चीज जुमला किस तरह से बना रहे हैं, ठीक है। और ये आप कह लें कि ये एडवर्बल के तौर पर भी काम कर सकता है, लेकिन इन्फिनेटिव फ्रेज जो होता है, अमूमन हमें इसे डिफाइन कर देता हूँ अगेन कि इन्फिनेटिव ये एक वर्ब नहीं होता, ये फंक्शन करता है नाउन का मेजरली, और ये एक जुमले में सब्जेक्ट का काम भी करता है, ऑब्जेक्ट का काम भी करता है, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट का काम भी करता है। और अमूमन आप कह लें कि ये ज्यादातर मैक्सिमम इसका जो पार्ट्स ऑफ स्पीच के लिहाज से इसका फंक्शन होता है वो सिर्फ नाउन होता है, इसके अलावा इसका कोई फंक्शन नहीं होता। अब मैक्सिमम बात कर लेते हैं इसके ऊपर। इन्फिनिटिव फ्रेज कंटेन्स एन इन्फिनिटिव टू प्लस बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब, इट्स मीन अगर टू के बाद वी वन आ जाए, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाए, तो फिर दैट्स अ सिग्नल, मॉडिफाइड सिग्नल दैट इट्स अ इन्फिनिटिव, और ये एक इन्फिनिटिव होगा अगर वी वन इस्तेमाल हो रही है टू के फौरी बाद, और ये मॉडिफाई करता है उससे पहले आने वाले वर्ड को भी कर सकता है, लेकिन ये फंक्शन अमूमन नाउन का ही करता है। जैसे कि आई एंजॉय टू ड्राइव अ कार, मैं गाड़ी चलाने को लुत्फंदोज करता हूँ, चलाना मतलब चलाना, टू ड्राइव चलाना, अब यहाँ पर टू ड्राइव है, यहाँ पर टू गेट सक्सेस कामयाबी हासिल करना, करना इन एग्जाम इम्तिहान में, इट्स मीन इम्तिहान में कामयाबी हासिल करना इज एन एम्बिशन ऑफ एवरी स्टूडेंट, ये हर तालिब इल्म की ख्वाहिश होती है इम्तिहान में कामयाबी हासिल करना, ठीक है। यहाँ पर नीचे देखें, टू हेल्प द पुअर, गरीबों की मदद करना, टू प्लीज द ऑडियंस, टू प्लीज द ऑडियंस, सामीन को खुश करना, टू एंटरटेन द पीपल, लोगों को आप कह लें कि मुसर्रत बख्शना या मुसर्रत देना, यहाँ पर देने की बात कर लें, करने की बात कर लें, इन ऑल सेंटेंसेस के अंदर हमें आप कहें ना नी ने की सेंस आ रही होती है। और याद रखें, अगेन आई एम टेलिंग यू दैट इट्स नॉट अ वर्ब, इट्स एन इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव वर्क्स लाइक अ मस्दर, ये मस्दर के तौर पर काम करता है, और यहाँ पर ना नी ने का तर्जमा आ रहा होता है। इन सब जुमलों के अंदर गौर करें, टू ड्राइव अ कार, टू गेट सक्सेस इन द एग्जामिनेशन, टू हेल्प द डोर, और टू प्लीज द ऑडियंस, तो इन सब के देखें, टू के बाद ड्राइव वी वन है, टू के बाद गेट वी वन है, यहाँ पर टू के बाद हेल्प वी वन है, यहाँ पे टू के बाद प्लीज जो है, प्लीज जो है ये खुश करना का अमल जो है ये वी वन है, टू के बाद इंटरटेन जो है ये वी वन है, सब के बाद वी वन इस्तेमाल हो रही है, इट्स मीन ये ऑल टू ऑल इंफिनिटिव है। आफ्टर दैट हमारे पास है जेरेंड। जेरेंड जो होता है ना, जेरेंड में और प्रेजेंट पार्टिसिपल में बहुत ज्यादा फर्क होता है, ये मेरी बात याद रखें, ठीक है। प्रेजेंट पार्टिसिपल और पास्ट पार्टिसिपल, ये पार्टिसिपल दो तरह के होते हैं, उम्र हम तीन तरह में डिवाइड कर देते हैं उसे। एक प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है, उसे हम वी वन के बाद आई एन जी इस्तेमाल करते हैं, वो भी इसी तरीके से बनता है जैसे कि जेरेंड बनता है। जेरेंड के बाद भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन प्रेजेंट पार्टिसिपल में और जेरेंड में एक फर्क होता है। प्रेजेंट पार्टिसिपल जो होता है वो फंक्शन करता है एडजेक्टिव का, लेकिन जो जेरेंड होता है वो फंक्शन करता है नाउन का। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, हमारे पास एक वर्ड है स्मोक, स्मोक एक वर्ब है, जब स्मोक एक वर्ब है तो स्मोक वर्ब के तौर पर जब हम इसे इस्तेमाल करते हैं स्मोक को, तो ये मतलब कि ही स्मोक्ड अ सिगरेट, उसने एक सिगरेट पी, यहाँ पर स्मोक एक वर्ब है। लेकिन अगर मैं स्मोक के साथ आई एन जी इस्तेमाल कर दूं और उससे काम लूं नाउन का, तो फिर ये जेरंड बन जाएगा, इसे हम वर्बल नाउन भी कहते हैं। जैसे कि मैं कहूँ स्मोक से आई एन जी एड किया तो बन गया स्मोकिंग, मैं कहता हूँ स्मोकिंग इज इंजूरियस टू हेल्थ, फिर मैं कहता हूँ वॉक एक वर्ब है, मैं कहता हूँ जी वॉक से बना दिया मैंने वॉकिंग, ठीक है, वॉकिंग इज गुड फॉर हेल्थ, वॉक से वॉकिंग बना दिया, लेकिन ये काम यहाँ पर नाउन का ही कर रहा है, यहाँ पर जो फंक्शन हो रहा है वो नाउन का ही फंक्शन अदा किया जा रहा है, इसके अलावा और कोई फंक्शन नहीं हो रहा। लेकिन यही जो चीज है पार्टिसिपल वाली, आप कह लें कि जेरेंड वाली, तो वही हम पार्टिसिपल में अगली स्लाइड में देखते हैं। जेरेंड फ्रेज इज अ ग्रुप ऑफ जेरेंड, मतलब कि वर्ब प्लस आई एन जी मॉडिफायर्स एंड अदर रिलेटेड वर्ड्स लिंक टू द जेरेंड। A gerund phrase function as a noun in the sentence. ये सिर्फ noun का function अदा करता है। I enjoy listening to the music. मैं गाने को सुनने का लुत्फ अंदोज हासिल करता हूँ। He started writing the letter. Writing the letter मतलब कि लिखना, खत के लिखना, आप कहें खत लिखने को वो उसने शुरू कर दिया, उसने खत लिखना शुरू कर दिया। Walking in the sun, धूप में चलने, और affect the complexion of person. कहता है धूप में चलना जो है वो एक आदमी का जो रंगत है उसे वो खराब कर सकता है, किसी पर्सन की रंगत को खराब कर सकता है। क्राइंग ऑफ अ बेबी, और यहाँ पर फिर अगेन क्राइंग जो है, क्राइंग ऑफ बेबी बच्चे का चिल्लाना यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन ये सारे के सारे फंक्शन नाउन के तौर पर कर रहे हैं। मैंने इसके अलावा एग्जाम्पल आपको स्मोक की दी है, वॉक की दी है, फिर टॉक आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है
पार्टिसिपल फ्रेज, अ पार्टिसिपल फ्रेज इज अ ग्रुप ऑफ प्रेजेंट पार्टिसिपल, ठीक है, और पास्ट पार्टिसिपल भी हो सकता है, और अ पास्ट पार्टिसिपल वर्ड, ठीक है, प्रेजेंट पार्टिसिपल वर्ब प्लस आई एन जी के साथ बनता है, जैसे कि हमने अभी देखा जेरंड भी वर्ब प्लस आई एन जी के साथ बन रहा है, यहाँ पर देखिए, ये देखें यहाँ पर ये वर्ब प्लस आई एन जी के साथ बन रहा है, और पार्टिसिपल जो है वो मॉडिफाइड और अदर लिंक वर्ड्स, मतलब कि ये जो पास्ट पार्टिसिपल होता है ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, प्रेजेंट पार्टिसिपल जो होता है ये वर्ब की आई एन जी फॉर्म होती है, अगर जो पार्टिसिपल दोनों होते हैं, जो प्रेजेंट पार्टिसिपल हो या पास्ट पार्टिसिपल हो, ये दोनों ही एडजेक्टिव का काम करते हैं, जबकि जो जेरंड है ये वो नाउन का काम करता है, ये जो पार्टिसिपल्स हैं ये एडजेक्टिव का काम करते हैं, जैसे कि यहाँ पर जुमला के ऊपर गौर करते हैं, नीचे एग्जांपल्स के ऊपर हम देखते हैं, द स्टूडेंट्स रेजिंग देयर हैंड, तालबिलम अपना हाथ उठाते हुए नीड एक्स्ट्रा पेजेस, उन्हें एक एक्स्ट्रा पेज की जरूरत है, यहाँ पर इट्स मीन के मैं कहता हूँ स्टोल एक स्टील जो है फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, इसे हम थर्ड फॉर्म बना देते हैं, ठीक है, स्टोलन गुड्स, तो मैंने स्टोलन गुड्स बना दिया, स्टोलन गुड्स आर नॉट गुड टू यूज, चोरी की हुई चीजें इस्तेमाल के लिए अच्छी नहीं होती, अगर मैं ट्रांसलेशन के लिहाज से इफ वी मेक अ डिफरेंस बिटवीन पार्टिसिपल एंड अ जेरंड, तो इट्स अ क्लियर डिफरेंस इन द ट्रांसलेशन, जो आप कह लें कि पार्टिसिपल होते हैं वो अमूमन हुआ हुई और हुए की सेंस दे रहे होते हैं हमें, ये इसका तर्जमा साफ साफ देते हैं, आप कह लेंगे जी चोरी की हुई चीजें, ठीक है, और अगर आपने रिसेंटली आई थिंक पार्ट वन पढ़ के आए हैं, और थोड़ी रिसेंटली नहीं, आपने फर्स्ट ईयर में एक चैप्टर पढ़ा था क्लियरिंग इन द स्काई, क्लियरिंग इन द स्काई, साफ किया हुआ टुकड़ा आसमान की बुलंदियों में, या मैं कहता हूँ जी इसके अलावा मैं कहता हूँ के stolen things are not good to use, और raising their hands अपना हाथ बढ़ाते हुए need extra page, उन्होंने कहा extra page की ज़रूरत है, फिर mentioning about her exam, अपने exam के बारे में बताते हुए, made of plastic, plastic का बना हुआ, ठीक है, the chair made of plastic looks very beautiful, यहाँ पर made of plastic जो है again ये देखें plastic का बना हुआ, जो adjective participle phrase होता है वो एडजेक्टिव का फंक्शन अदा कर रहा होता है, और मेजरली ये फंक्शन एडजेक्टिव का भी कर रहा होता है, इट्स मीन एडजेक्टिव जो होता है वो नाउन को मॉडिफाई करता है, तो आप देखेंगे कि हर इस एग्जांपल में नाउन यहाँ पर जरूर है, यहाँ पर हैंड है, यहाँ पर एग्जाम है, यहाँ पर प्लास्टिक है, और इससे पहले ये मेड है, यहाँ पर मेंशनिंग है, ये भी आई एन जी के साथ है, ये आई एन जी के साथ है, रेजिंग भी आई एन जी के साथ है, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल की दो एग्जाम्पल है रेजिंग एंड मेंशनिंग, और यहाँ पर मेड जो है ये हमारे पास पास्ट पार्टिसिपल की एग्जाम्पल है, ये सेकंड फॉर्म आप कह लें या थर्ड फॉर्म कह लें, इसकी एग्जाम्पल ले सकते हैं, फिर लास्ट वन हमारे पास होता है एब्सोल्यूट फ्रेज, एब्सोल्यूट फ्रेज क्या होता है, एब्सोल्यूट फ्रेज इज आल्सो कॉल्ड अ नोमिनेटिव फ्रेज, इट्स मीन इट कंसिस्ट ऑफ अ नाउन और अ प्रोनाउन, अ पार्टिसिपल एंड अ लिंक मॉडिफायर, इट मॉडिफाइज टेल्स अबाउट द सेंटेंस, इट लुक्स लाइक अ क्लॉज बट लैक्स टू फाइनाइट वर्ब, इट्स सेपरेटली बाय अ कॉमा इन अ सेपरेट, आप कह लें कि ये पूरी की पूरी क्लॉज के ऊपर फंक्शन कर रहा होता है, एब्सोल्यूट फ्रेज जो होता है वोमन ये नोमिनेटिव का काम करता है, लेकिन ये पूरे के पूरे जुमले को मॉडिफाई करता है, ये पूरे के पूरे सेंटेंस को मॉडिफाई करता है, पहले जो हमने फ्रेजेस पढ़े हैं वो चंद एक वर्ड्स को मॉडिफाई कर रहे होते हैं, कोई नाउन को मॉडिफाई करता है, कोई एडजेक्टिव को मॉडिफाई करता है, कोई प्रेपोजिशन को मॉडिफाई करता है, कोई एडवर्ब को मॉडिफाई करता है, लेकिन जब एब्सोल्यूट फ्रेज की बात आती है तो ये पूरी की पूरी क्लॉज ही मॉडिफाई कर देता है, पूरे का पूरा सेंटेंस ही मॉडिफाई कर देता है, और इसे हम जुमले के शुरू में भी लिख सकते हैं, जुमले के लास्ट में भी लिख सकते हैं, किसी सेंटर में भी लिख सकते हैं, ये पूरी की पूरी सेंटेंस को मॉडिफाई करता है, इसका पर्पस ये होता है, इट इज मेंट टू मॉडिफाई अ होल सेंटेंस और होल क्लॉज, जस्ट लाइक शी इज लुकिंग वेरी मच हैप्पी, वो बहुत खुश दिख रही है, हर फेस एक्सप्रेशन एक्सप्रेसिंग अ शाइन ऑफ हैप्पीनेस, ठीक है, हर फेस एक्सप्रेसिंग अ शाइन ऑफ हैप्पीनेस, ये पूरे का पूरा जुमला जो है आपके लिए जो फ्रेज है ये सेंटेंस के लिए इस्तेमाल हुआ है, किसी एक लफ्ज के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ, ही हैविंग बुक्स इन हिज हैंड वॉज गोइंग टू कॉलेज, वो अपने हाथों में किताबें लेते हुए वो कॉलेज की तरफ जा रहा था, यहाँ पर ये जो हैविंग बुक्स इन हिज हैंड ये जस्ट ही को मॉडिफाई नहीं कर रहा, ही वॉज गोइंग टू कॉलेज, वो कॉलेज जा रहा था हैविंग बुक्स इन हिज हैंड, अपने हाथों में किताबें रखते हुए और अपने अपने हाथों में किताबें लिए हुए, अब यहाँ पर ये पूरे के पूरे फ्रेज को मॉडिफाई कर रहा है, ही हैविंग एंगर इन हिज आईज मेट हिज एनिमी, ही मेट हिज एनिमी Having anger in his eyes. यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वो सिर्फ ये जो modify ही कर रहा है, ये पूरी के पूरी उस statement को modify कर रहा है. तो लिहाजा phrase जो होता है, हम phrase के बारे में कहते हैं,
phrase jo hai hamare paas a group of words that expresses a sense or but not complete sense ye hame alfaz ka majmua to dete hain lekin mukammal majmua nahi dete mukammal baat hame nahi batate ye halka phulka sa information dete hain aur ye complete malumat nahi dete jo jumla hota hai jumle ki agar define kare jumla hota hai a word or a group of words और सिंपली हम कह सकते हैं अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट एक्सप्रेसेस अ कंप्लीट थॉट इज कॉल्ड अ सेंटेंस और ये मुकम्मल जुमला जो होता है वो मुकम्मल वजाहत देता है लेकिन जो फ्रेज होता है वो वजाहत नहीं देता कंप्लीट हल्की फुल्की सी वजाहत देता है।